राजगढ़ कस्बे और आसपास के गांवों में बीते दिनों की तेज बारिश ने नगर पंचायत की तैयारियों की पोल खोल कर रख दी है। खासतौर पर वार्ड नंबर 6 के हालात बेहद खराब है। यहां जल भराव, टूटी सड़कें और निकासी व्यवस्था की बदहाली ने लोगों को बेहाल कर दिया है। वार्ड नंबर 6 से सटे गाँव के लोग एक खड्ड की वजह से काफी परेशानी झेल रहे हैं। स्थानीय नागरिकों ने बताया कि इस खड्ड में लंबे समय से मलबा डाला जा रहा है। बरसात के मौसम में जब पानी का बहाव तेज होता है तो यही मलबा खेतों और बगीचों में तबाही मचाता है। गांव वासी मनीष ठाकुर ने बताया कि उनकी करीब 3 बीघा जमीन इस खड्ड की चपेट में आकर बह चुकी है और अब उनके आड़ू के बाग भी खतरे में है। कई किसानों ने बताया कि उन्होंने इस खड्ड से सिंचाई के लिए पाइपलाइन जोड़ी थी, जो बारिश और मलबे के साथ बह गई। स्थानीय लोगों ने अपनी समस्याएं नगर पंचायत अध्यक्ष और वार्ड नंबर 6 की पार्षद ज्योति सहानी के समक्ष रखी। नागरिकों ने बाजार क्षेत्र में जल निकासी की गंभीर समस्याओं की भी शिकायत की। ज्योति सहानी ने मौके पर पहुंचकर लोगों को आश्वासन दिया कि सड़क स्थिति को जल्द सुधारा जाएगा, जल निकासी के लिए पुलिया को खुलवाया जाएगा और खड्ड में भरे मलबे के स्थायी समाधान के लिए प्रशासन को अवगत करवाया जाएगा। इतना बच्चे भी जाते हैं, हम बूढ़े आदमी भी जाते हैं, परेशानियाँ बहुत ज्यादा है, रास्ता है नहीं हमारे लिए। अच्छा जी, जो ये रास्ता कट रहा है उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे आप? तो जी हम यूँ चाहते हैं जी हमारे लिए रास्ता आता बनता, कोई भी यहाँ पुल लगता थोड़ा बहुत पार के लिए, तो बच्चे छोटे छोटे बेचारे स्कूल जाते हैं, हम बूढ़े आदमी चाहते इधर से है जी। तो अब देखो परसों में यहाँ से गिरी नीचे, यहाँ नीचे वो गिरी नीचे, वो तो बच गई, यूँ करके खड्ड में पर दूध के लिए जाना पड़ता है, रास्ता है नहीं जी। हाँ जी, तब आप बताइए जी, अब जब तो इतना करते आप लोग तो तब तो बहुत अच्छी बात थी। ठीक है। को भारी बरसात के कारण यहाँ बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है, यहाँ के हर जगह ही हुआ है। तो यहाँ पर जो मेन इशू है, यहाँ पर कोई भी ड्रेनेज नहीं है और जो भी नालियाँ हैं वो सारी ब्लॉक हो गई हैं। तो अब हमने बोला है, जय साहब ने बोला है कि कल हम यहाँ पर मशीन चलवाएंगे, हो सकता है आज ही चलवाएं, जैसे भी वेदर ठीक रहेगा। तो साथ साथ यहाँ पर हम नाली बनवा के लोगों की प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालने की कोशिश करेंगे। मलबा जा रहा है जो यहाँ पर डंपिंग हुई है, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। हम उसके लिए अब ये इन्वेस्टिगेट करते हैं, जय साहब जिसकी भी होगी हम उनसे बात करेंगे और उनको बोलेंगे कि खड्ड क्लियर करो, ताकि लोगों को ये प्रॉब्लम का सामना ना करना पड़े। और आगे भी बरसातें का तो मौसम ही है, बरसातें चलती रहेंगी। जो भी ये पुल टूटा है, ये यहाँ पर लोगों को आने जाने की समस्या आ रही है। अभी भी आज भी एक लेडी गिरी है वहाँ पर, तो हम उसका टेम्परेरी कोई रास्ता बनाएंगे कि जब तक वो ठीक नहीं होता पुल, तब तक के लिए उनको जाने आने की मतलब रास्ता बना रहे। जी सर, आप बताएंगे, आप वार्ड मेंबर। देखिए, हम बारिश का मौसम है, सड़कें जो भी है ड्रेनेज बंद हुई है। हमारे जी साहब और अध्यक्ष महोदय साथ आए हैं, इसलिए सारी विजिट करने आए हैं। देखते हैं कि कहाँ क्या हो सकता है, जहाँ मशीन लगनी होगी वहाँ मशीन लगा देंगे, और जहाँ ड्रेनेज जो पाइपें बंद हुई हैं और जो पुलिया बंद हुई है